कफ सिरप मामले में सीएम योगी का एक्शन, 24 घंटे के लिए दिया तगड़ा आदेश। योगी के अफसरों ने फिर खोल दिए धागे। कानपुर, लखनऊ समेत कई जगहों पर छापेमारी, जानिए क्या क्या मिला। कफ सिरप अगर आप बच्चों को पिलाते हैं तो हो जाए सावधान, सरकार ने किया सतर्क। योगी हर मामले में क्या एक्शन लेते हैं ये किसी से छिपा नहीं है, चाहे कानून व्यवस्था को दुरुस्त रखना हो या फिर किसी की मदद करनी है। लेकिन जब बात बच्चों की आती है तो योगी न सिर्फ एक्शन लेते हैं बल्कि अधिकारियों को भी जमीन पर उतार देते हैं, जिसकी झलक अब पूरे सूबे में दिख रही है। क्योंकि हाल ही में कफ सिरप को लेकर एमपी और राजस्थान से दुखद घटनाएं सामने आई थी, जिसके बाद पूरे देश में चिंता फैल गई थी। लेकिन जैसे ही ये खबर योगी के पास पहुंची तो 24 घंटे के भीतर अफसरों को सख्त एक्शन का आदेश दे दिया। खबर है कि योगी ने अफसरों से साफ कहा कि बच्चों की सुरक्षा और सेहत से कोई समझौता नहीं होगा, जिसके बाद हर जिले में छापेमारी का दौर चल रहा है। रिपोर्ट्स की माने तो कानपुर में ड्रग विभाग की टीम अचानक दादानगर के इलाके में पहुंची और 2 बड़ी फैक्ट्रियों में जांच शुरू की। पहली फैक्ट्री सीनी कैप में पहुंचकर अफसरों को पता चला कि वहां अब एलोपैथिक दवाएं नहीं बल्कि आयुर्वेदिक उत्पाद बनाए जा रहे हैं। इसके बाद टीम फ्लोरा फार्म पहुंची, जहां कफ सिरप तैयार होता था। टीम ने सिरप में इस्तेमाल होने वाली ग्लिसरीन के सैंपल लिए और जांच के लिए लखनऊ लैब भेजने का फैसला लिया। अधिकारियों ने कहा कि अगर सैंपल रिपोर्ट में कोई गड़बड़ी मिली तो संबंधित फैक्ट्री के खिलाफ नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। सिर्फ यही नहीं, राजधानी लखनऊ में भी विभाग ने मोर्चा संभाल लिया। एफएसडीए की टीमों ने मेडिकल स्टोर्स, गोदामों और अस्पतालों में छापेमारी की। यहां तक कि लोहिया अस्पताल के आसपास भी टीमों ने जाकर प्रतिबंधित ब्रांड की जांच की। हर दुकान पर बोतलों के बैच नंबर जांचे गए ताकि ये सुनिश्चित किया जा सके कि कहीं बाहर से आया माल यहां ना बिक रहा हो। अधिकारियों ने दुकानदारों को सख्त निर्देश दिए कि अगर कोई संदिग्ध सिरप बाजार में मिला तो नियमानुसार दुकान पर कार्रवाई की जाएगी। बता दें, सरकार ने कहा है कि ये कार्रवाई सिर्फ दवा दुकानों तक सीमित नहीं बल्कि थोक विक्रेताओं और डिस्ट्रीब्यूटर चेन तक जाएगी। बुलंदशहर में भी ड्रग कंट्रोल टीम ने 25 सैंपल इकट्ठा किए। खुर्जा, गुलाबठी, जहांगीराबाद और सिकंदराबाद जैसे कस्बों में टीम ने औचक निरीक्षण किया। कई मेडिकल स्टोर्स पर चेकिंग के दौरान अधिकारियों ने काउंटर से नमूने लिए और पैकिंग डेट व बैच नंबर दर्ज किए। ड्रग इंस्पेक्टर ने कहा कि राज्य सरकार के निर्देश हैं कि किसी भी प्रतिबंधित या संदिग्ध ब्रांड का उत्पाद बाजार में नहीं होना चाहिए। सैंपल जांच के लिए लखनऊ भेज दिए गए हैं, जहां इनकी रासायनिक और गुणवत्ता जांच होगी। वहीं इस मामले में यूपी के हेल्थ मिनिस्टर ब्रजेश पाठक ने कहा कि सरकार ने संदिग्ध कफ सिरप पर पूरी तरह से रोक लगा दी है। उन्होंने बताया कि ये बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है कि कुछ राज्यों में बच्चों की तबीयत खराब हुई। यूपी सरकार ने समय रहते कदम उठाया है और ऐसी किसी भी दवा की बिक्री या वितरण पर रोक लगाई गई है। सरकार ने जनता के लिए एडवाइजरी जारी की है, जिसमें कहा गया है कि अभिभावक अपने बच्चों को केवल पंजीकृत चिकित्सक की सलाह से ही दवा दें। साथ ही दुकानदारों को चेतावनी दी गई है कि अगर कोई प्रतिबंधित ब्रांड बेचा गया तो कानूनी कार्रवाई की जाएगी। मुख्यमंत्री योगी के आदेश के बाद हर जिले में विशेष टीम बनाई गई है जो गोदामों और फैक्ट्रियों की रैंडम जांच कर रही है। अब ये मामला सिर्फ एमपी तक सीमित नहीं, केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन यानी CDSCO ने भी जांच शुरू कर दी है। सभी राज्यों को निर्देश दिए गए हैं कि श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स छिंदवाड़ा द्वारा निर्मित कफ सिरप के सैंपल इकट्ठा कर लैब में जांच भेजें। यूपी सरकार ने अपने स्तर पर भी रिपोर्ट मांगी है और फिलहाल इस ब्रांड की आयात निर्यात गतिविधियों पर अस्थायी रोक लगाई गई है। अब आगे कहां बड़ा एक्शन होता है ये देखने वाली बात होगी।